दोस्तों आपके मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज देखिए, आज मैं नहा के आया हूँ। चलिए आज हम खाते हैं धोनी वाला चिप्स। आज मैं छोटा सा मकबूल भी करने वाला, मेरे पास बहुत सारा सामान है, लेकिन बस साड़ी है, एक तो ये और एक तो बाकी तीनों यहाँ पे है। वाह क्या टेस्ट है। बना कहाँ से होगा, इतना टेस्टी है। इसका सीजनिंग भी बहुत अच्छा है। अब हमारा नेक्स्ट सामान जो है वो है हमारा मुंबई इंडियंस वाले चिप्स। मैं मुंबई इंडियंस का बहुत बड़ा फैन हूँ। जिस चिप्स कहाँ से बना ना, तो धोनी वाले से भी टेस्टी है। वाओ सो टेस्टी। हम इसको खाने के लिए रुक नहीं सकते, ये बहुत टेस्टी है। बहुत टेस्टी है। दोस्तों आप मेरा नेक्स्ट चॉकलेट देखना चाहते हो? बेहोश तो नहीं होगी ना? मिल्का, हमारा मिल्का है ये, आप देख ही सकते हो मिल्का। चलिए आज मैं इसको पहली बार खा रहा हूँ, देखते टेस्ट कैसा आएगा। वाह खोल ही नहीं ना है, कैसा चॉकलेट है। मैं खोल के देखता हूँ। 100 दोस्तों खुल ही नहीं रहा तो कैची लेके आया, ध्यान से काटता हूँ। खुल गया। इसका अंदर का देखो तो, ओहो चॉकलेट, वाओ इतना टेस्टी। मगर हम ये सिर्फ ये वाला खाने वाले हैं। हम ज़्यादा जंक फूड नहीं खाते क्योंकि हम ऑलरेडी बहुत मोटे हो चुके हैं, जो अब पतला होना है ना, ज़्यादा नहीं खाऊंगा। बहुत टेस्टी। सो टेस्टी है। इतना टेस्टी है। लास्ट बाइट, बहुत टेस्टी है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। मुझे ये आसाम से स्मार्ट बाज़ार में मिला है। ओके और मेरे पास है लास्ट ये जूस, मैंगो लस्सी। खुल गया, खोलता हूँ इसको। नहीं कीजिए, मेरे पास इतना भी ताकत नहीं है। खुल गया। अब पेट भोजन कर लिया, अब ये भी कर लेता हूँ, उसके बाद हमारा वीडियो खत्म है। रिफ्रेशिंग। गुड बाय दोस्तों।
लाइक एंड सब्सक्राइब।